एक हरे भरे जंगल में नीली चिड़िया तारिणी अपने 3 छोटे बच्चों के साथ रहती थी। बच्चे अभी उड़ना नहीं जानते थे, इसलिए तारिणी हर वक्त सतर्क रहती। उसी जंगल में एक चालाक काला सांप काष्ठक रहता था। उसकी लालच भरी नजरें हमेशा तारिणी के बच्चों पर रहती थी। एक दिन मौका पाकर वह चुपके से पेड़ पर चढ़ा, लेकिन घोंसले के पास रहने वाली गिलहरी ने उसे देख लिया और जोर से आवाज लगाई, खतरा खतरा। तारिणी तुरंत लौट आई और सांप अपनी कोशिश में नाकाम रहा। रात को सांप दोबारा चढ़ा, पर इस बार नीचे बंदर, मोर और गिलहरी पहरा दे रहे थे। जैसे ही काष्ठक ऊपर पहुंचा, धड़ाम! बंदरों ने रस्सी खींची, मोर ने पंख फैलाए और सांप डर कर जंगल से भाग गया। तारिणी ने बच्चों को सीने से लगाया और बोली, बुद्धि, हिम्मत और एकता हमेशा जीत दिलाती है।